होली हमारा एक ऐसा त्योहार है जो नफरतों को भुला करके मोहब्बत का संदेश देता है। एक यही त्योहार है जहाँ सब लोग एक दूसरे से हिल मिल के रंग खेल के और भाईचारा बढ़ाते हैं। वो बात अलग है कि इन दिनों ऐसी ताकतें जो है वो बढ़ गई कि हमारे रंगों को धूमिल करने लगी, लेकिन ये पौराणिक काल से ऐसा त्योहार आया कि जिस त्योहार पे सिर्फ मोहब्बत की बात होती है। आज भी मोहब्बत की बात होती है रंगों के माध्यम से, और रंग ऐसी एक शय है जहाँ के कोई नफरत की कालिमा भी उन रंगों में छुप जाती है। तो जो होगा प्रेम में डूबा वो दिल से गुनगुनाएगा, नजर का तीर ऐसा है जिगर के पार जाएगा। सुने नफरत के सब साए मोहब्बत का मैं दीपक हूँ। सुने नफरत के सब साए मोहब्बत का मैं दीपक हूँ। करो कितनी भी कोशिश पर उजाला रुक न पाएगा। करो कितनी भी कोशिश पर उजाला रुक न पाएगा। तो भले ही कितना ही लोग हमारे त्योहार पर बंदिशें लगाएं कि रंगों से न खेलें, गंदगी न करें, ये न करें, वो करें, लेकिन जो जिसके मन में यही तो त्योहार होता है जब लोग अपने मन के गुबार निकाल लेते हैं। रंगों के माध्यम से निकालें या बातों के माध्यम से निकालें या कविताओं के माध्यम से निकालें या किसी अन्य चीज़ के माध्यम से निकालें। पहले तो इस त्योहार पे बहुत सारी खून खराबे होते थे, अब तो बहुत कुछ बदल गया है। अब बहुत कम सुनाई पड़ता है कि किसी ने रंग डालने पे और गोली चला दी हो या लठ मार दिया हो। अब तो कुछ नहीं है, अब तो मोहब्बत का जो भाईचारा है बहुत बड़ा है पहले से। मैं व्यक्ति वर्ग विशेष की बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन हिंदुस्तान में पहले से भाईचारे की संभावनाएं बहुत बड़ी हैं और होनी भी चाहिए। ब्रज की होली सर बहुत फेमस है। ब्रज की होली के लिए कुछ आपके पास कुछ ऐसा संदेश हो? देखिए, हम ब्रज में रहते हैं और हाथरस तो ब्रज की देहरी है। तो और ब्रज की होली बहुत फेमस है, चाहे वो लठामार होली हो, चाहे लड्डू मार होली हो, चाहे रंगों की होली हो। और हम जिस क्षेत्र में रह रहे हैं उस क्षेत्र में होली देखने के लिए विदेशों से आते हैं। लठामार होली इतनी प्रसिद्ध है कि अंग्रेज लोग वहाँ खेलते हैं, लठामार होली देखते हैं। तो हमारी होली बड़ी फेमस है। मेरी माँ एक भजन गाया करती थी होली पे बैठ के ब्रज का। बन चले दोनों भाई, ये राग काफी में है। बन चले दोनों भाई, इन्हें कोई रोको री माई। बन चले दोनों भाई, आगे आगे राम चलत हैं, पीछे लक्ष्मण भाई। बीच चलत मेरी सिया जानकी, शोभा वरने न जाई। इन्हें कोई रोको माई, वन चले दोनों भाई। ये जो घरों में जो होली जलती है उस पे बैठ के हमारे घर की जो औरतें हैं, जो महिलाएं हैं, वो वहाँ बैठ के जो गुलनियाँ जो होती हैं वो जलाई जाती है, वहाँ बैठ के सारी औरतें इन भजनों को गाया करती थी। और बचपन में मेरे कानों में वो आवाज़ पड़ी और अभी तक सुरक्षित है, तो वो गाने याद है मुझे, इसलिए मैंने आपको सुना दिए। लेकिन ब्रज के बहुत सारे लोकगीत ऐसे हैं जहाँ के जिसमें होली का बहुत अच्छा जिक्र है। होली खेले तो आ जाइयो मेरी अपनी बाखर में। तो बहुत सारे ऐसे गीत हैं, होली को खिलैया मुँह से अटके दी, होली को खिलैया। तो इसमें ये नौजवानों का जो
नौजवान लड़के लड़कियां जो हैं वो ये उनका त्यौहार है, सही मायने में तो देखा जाए अपने उमंगों का त्यौहार है। तो और उमंग की जो आयु होती है वो जवानी की होती है। तो मैं अपने जितने भी मेरे नौजवान बच्चे हैं, युवा बच्चे हैं, उनसे यही कहूँगा कि बस खूब अपने हिलमिल के होली खेलिए, रंगों की बरसात करिए, लेकिन हाँ कहीं मर्यादा का उल्लंघन नहीं होना चाहिए, कहीं कोई अश्लीलता नहीं होनी चाहिए, कहीं कोई ऐसी देहरी पार नहीं होनी चाहिए जिससे कि किसी को बुरा लगे या कोई आप पर और आपके धर्म पर उंगली उठाए कि कैसा गंदा त्यौहार है। सर, प्राचीन काल में कई दिनों पहले से होली शुरू हो जाती है। आज के परिवेश में देखें तो होली कुछ दिनों का रंग का त्यौहार रह गया है। असल में क्या है, व्यावसायिकता बढ़ गई। पहले से इतनी व्यावसायिकता नहीं थी, अब प्रोफेशनल लोग हो गए। अब पहले एक हफ्ते पहले से होली शुरू हो जाती थी, बाजार में निकलना मुश्किल हो जाता था जिस समय होली शुरू होती थी एक हफ्ते पहले से। और अब तो बस एक दिन की होली है कि बच्चे भी एक दिन पहले से आते हैं, बिल्कुल ऑफिसों की छुट्टियां नहीं हैं। अब मेरे बच्चे हैं, एक आ जाएगा, एक कल आएगा, एक की छुट्टी है ही नहीं। तो इस तरह से अब लोग पैसे कमाने में ज़्यादा लग गए। जहाँ अर्थ प्रधान हो जाता है वहाँ फिर और सारी चीज़ें छोटी हो जाती हैं।